सर्दियों में खांसी जुकाम और गले की खराश आम है, लेकिन दवाओं की बजाय रसोई घर में मौजूद अदरक एक कारगर उपाय है। यह इम्यूनिटी बढ़ाता है, सर्दी जुकाम दूर करता है और पीरियड्स के दर्द में भी राहत देता है। आयुष मंत्रालय के अनुसार अदरक एक बहुउपयोगी औषधि है जो मतली, वजन प्रबंधन और अन्य समस्याओं में मदद करती है। यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाकर वायरस व बैक्टीरिया से बचाव करता है। इसलिए सर्दी के मौसम में अदरक का सेवन स्वास्थ्य के लिए